KTM के 2 नए डिजाइन के कीरिंग आ चुके हैं। एक कुछ इस तरह का है, ये देखिए यहाँ से लॉक है और काफी प्यारा की चैन है, ये देखिए। और दूसरा डिजाइन आपको ये मिल जाएगा, ये देखिए इसके अंदर इस तरह से है कुछ। अगर किसी को भी ये ऑनलाइन ऑर्डर करना है तो ऑर्डर कर सकते हैं, स्क्रीन पे दिए हुए नंबर पे मैसेज करें। और हम 65 वाट में LED, बेस्ट क्वालिटी, बेस्ट प्राइस और लो बीम हाई बीम।